أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين وأبو القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد Young viewers, I'm your host Nigha Zaidi with this special program during the month of Muharramul Haram. आज का ये खुसूसी प्रोग्राम मजलिसे अज़ा, इसमें बच्चे और पेरेंट्स हमारे साथ हैं जो उस अज़ीमुश्शान शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो कि ज़ुल्म व बावरियत के ख़िलाफ़ हक़ का परचम बुलंद करने की जंग थी। इमाम हुसैन की शहादत का मकसद इंसान को उस उरूज पर पहुंचाना था कि जहां इस्लाम का सही मफहूम हम तक पहुंचे। मजलिसे अज़ा हमारी दीनी तरबियत का एक बेहतरीन ज़रिया है और हम चाहते हैं कि हम ये विरसा अपने बच्चों में आगे ट्रांसफ़र करें। इसीलिए ये महफिल, ये फ़र्श अज़ा बिछाया गया है कि हम अपने बच्चों को सिखाएं कि असल अज़ादारी क्या है, इसका मकसद क्या है। हमारे बच्चे मजालिस में जाते हैं लेकिन उसका मकसद मफहूम क्या है। तो अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं छोटी सी बच्ची तिलावते सूरह अलहम्द करेंगी, तो मैं रिक्वेस्ट करती हूँ ज़ैनब ज़हरा से कि वो हमें सूरह अलहम्द की तिलावत सुनाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वज्जिल फरजहुम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत, उन्होंने अपनी उम्र के मुताबिक जो है वो माशाल्लाह बहुत खूबसूरत अंदाज़ में आपने, बेटा अल्लाह आपको जो है आपकी तौफीकात में इजाफ़ा फरमाए, मौला आपको अपनी हिफ्ज़ोअमा में रखे। माशाल्लाह यूँ गमे शाहिदी मनाते हैं, यूँ गमे शाहिदी मनाते हैं, दिल में फ़र्श अज़ा बिछाते हैं, दिल में फ़र्श अज़ा बिछाते हैं, हर अज़ा खाने को सजाते हैं, हाय शब्बीर याद आते हैं। देखते ही हिलाल माहे अज़ा सारा आलम स्याह हपोश हुआ, रन का मंज़र नज़र में घूम गया, रन का मंज़र नज़र में घूम गया, इसलिए अश्क हम बहाते हैं, यूँ गमे शाहिदी मनाते हैं। जस्ट अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन about the tragedy of Karbala, the supreme sacrifice by Hussein ibn Ali, his family and companion in Karbala is rightly considered as the epoch-making event in the history of Islam. Nearly 1400 years ago on 10th of Muharram, just before Asr, a man stood on the sand dune at Karbala. He was bleeding from several wounds on his body. He had lost everything. Since early morning, he had carried several dead bodies into his camp.
He had even buried his infant child, Ali Asghar. He looked at the bodies of his loved ones. Tear flowed out of his eyes. He looked at the sky and seems to draw some strength from an unseen source. Then, like a muezzin from the minaret, he raised a call. Is there anyone who will come to assist us? Is there anyone who will respond to our call of aid? He turned direction and repeated the call several times. Whom he was calling? Surely he was not expecting anybody from his camp, because they were all sleeping on the land of Karbala. Of course, Imam was calling us. He was calling all the Muslims of every generation in every land. It was a call to us. Wherever we may be, it was a call for help. Help against Yazidiyat, which is in every age, rears its ugly head to oppress justice, truth, and morality. Our Imam was calling out to every Muslim of every age and every time to combat Yazidiyat, both within ourselves and as an external force. This was his battle cry for Jihadul Akbar. He had already demonstrated that his objective had always been to create a spiritual awakening through Amal bin Maruf and Nahi Anil Munkir. Now he was calling out for the continuation of this jihad at individual, social, and political level. The memory of this great sacrifice is we must keep it alive by Azadari Imam Hussein. Message of Karbala. These young children will pay their tribute to Imam Hussein and martyrs of Karbala. Muhammad Abbas would recite a mercia paying his tribute to Imam Hussein and his companion. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj. लुटी किन फजाओं में आले पयंबर, लुटी किन फजाओं में आले पयंबर, न मैं कह सकूंगा न तुम सुन सकोगे, लगी दिल पे भार सी जिगर मुँह को आया, सदाए मक्तल से बाबा कहाँ हो, चले किस कलाशा उठाने को सरवर, चले किस कलाशा उठाने को सरवर, न मैं कह सकूँगा न तुम सुन सकोगे, वो खूंखार सहरा वो वहशी हवाएं, वो सुनसान जंगल वो माँ की सदाएं, कहाँ सो गए जाके झूले से असगर, कहाँ सो गए जाके झूले से असगर, न मैं कह सकूंगा न तुम सुन सकोगे, बड़ा शिमर खांजर लिए किसकी जानिब, पुकारा था मक्तल से किसने अली
को नजर आया सर किसका नौके सेना पर नजर आया सर किसका नौके सेना पर ना मैं कह सकूंगा ना तुम सुन सकोगे लुटी किन फजाओं में आले पयांबर ना मैं कह सकूंगा ना तुम सुन सकोगे सलवात मोहम्मद वाले मोहम्मद वजिल फरजों वेल डन दैट वाज वेरी वेरी इम्प्रेसिव वेरी टचिंग इट इज ट्रू हम कभी भी बयान नहीं कर सकते उस गम को उस ट्रेजडी को हमारे पास वो अल्फाज नहीं हैं और बहुत ही खूबसूरत अंदाज में अपना नजराने अकीदत और पुरसा पेश किया है मोहम्मद अब्बास ने माशाल्लाह। अब मैं अपनी बहन सैयदा मुदस्सरा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बच्चों के मजलिस अज़ा में जाना एक तरबियत बेहतरीन दीनी तरबियत बेशक अल्हम्दुलिल्लाह हम वो कौम हैं जिसमें बचपन से तरबियत का आगाज़ मजलिस अज़ा से शुरू होता है अल्हम्दुलिल्लाह और उम्र के किसी हिस्से में वो तरबियत रुकती नहीं है बेशक आप एज ए पेरेंट मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि हम इस वेस्ट में रहते हुए अपने बच्चों को किस तरह इनक्रेज कर सकते हैं कि वो आज़ादारी इमाम हुसैन में बढ़ चढ़ के हिस्सा लें और इस आज़ादारी को वो ज़िंदा व जावेद रखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात जो मैंने महसूस की है और मैं कहना चाहूँगी कि जिस तरह से करबला जो है वो एक दिन में मर्ज़ वजूद में नहीं आई थी हम देखते हैं कि हर उम्र के बच्चे ने उसमें हिस्सा लिया और वहाँ पे हमें इतनी अच्छी उम्दा तरबियत नज़र आती है वालदैन की। तो जिस तरह करबला को वजूद में आने में एक दिन नहीं बल्कि सालों की मेहनत जो है उसके ऊपर सर्फ हुई इस तरह से करबला को समझने के लिए भी एक दिन काफ़ी नहीं है एक साल काफ़ी नहीं है बल्कि ये तरबियत बहुत ही छोटी उम्र से शुरू हो जाती है। तो मैं समझती हूँ कि जैसे हमारे वालदैन हमें जिस तरह से बचपन में ले जाते थे मजालिस में और चाहे हमें उस वक्त वो समझ भी नहीं आता था वाकया करबला मुकम्मल तौर पर हम अपनी उम्र के मुताबिक कोशिश करते थे लेकिन ये था कि वालदैन हमें मजालिस में लेकर ज़रूर जाते थे और उम्र के साथ साथ हमने उसको समझा। इसी तरह से यहाँ वेस्ट में मैं सोचती हूँ कि हमें भी वही तरीका अपनाना चाहिए कि हम बचपन से छोटी उम्र से ही बच्चों को मजालिस में लेकर जाएँ और फ़िलहाल आजकल के ज़माने में एक कह लें कि काबिले अफसोस एक बात जो मेरे मुशाहिदे में आई है कि चूंकि यहाँ के बच्चों की लैंग्वेज इंग्लिश है तो बहुत सारे माँ बाप मिसाल के तौर पे अगर किसी उर्दू मजलिस में जा रहे हैं या गुजराती ज़बान में है या अरबी ज़बान में है किसी और लैंग्वेज में है जो कि यहाँ के बच्चों की ज़ुबान नहीं है तो वो कभी अनजाने में ही शायद वो ये गलती कर बैठते हैं कि वो बच्चे को मजलिस में साथ नहीं लेके जाते वो सोचते हैं कि ये उसकी ज़बान नहीं है उसको समझ नहीं आएगी। तो मैं वालदैन से इस प्रोग्राम के थ्रू मैं ये बात करना चाह रही हूँ उन तक मैसेज पहुँचाना चाह रही हूँ कि प्लीज़ अपने बच्चों को ज़रूर मजलिस में लेके जाएँ बेशक वो इनकी ज़बान नहीं है लेकिन वो वक्त के साथ साथ सीख जाएंगे समझ जाएंगे। और ये भी है कि ड्रॉप ड्रॉप जो है वो ओशन बनता है। आप देखें माशाल्लाह से हमारे पास ये बच्चियां हैं ये छोटे बच्चे हैं कि देखें कितनी परफेक्ट उसने उर्दू में दो के वो उर्दू नहीं समझता नहीं। लेकिन कितनी परफेक्ट उर्दू में उसने जो है वो माशाल्लाह से मर्सिया पेश किया। तो अगर बच्चों को यंग एज से थोड़ा थोड़ा भी हम समझाने की कोशिश करेंगे और आपने बिल्कुल सही कहा कि बच्चों को इनक्रेज करना चाहिए और लेके जाना चाहिए कि जैसे आप ने कहा कि बचपन पाकिस्तान में हमारा और आपका बचपन पाकिस्तान में गुजरा है और हम ये देखते हैं कि यहाँ पे हम बच्चों को जब लेके भी जाते हैं मजलिस में तो हम पेपर और पेंसिल देके उनको बिठा देते हैं कि कलरिंग करें। सही। अब मैं इन बच्चियों से यहाँ ये पूछना चाहूँगी हमारी ये बच्चियाँ पाकिस्तान से आई हैं और यहाँ पर इनका पहला मुहर्रम होगा ये तो बेटा खतीजा और बताइए आप मुझे कि पाकिस्तान में आप किस तरह मुहर्रम करती हैं मजालिस में आप जाती हैं अपनी मामा के साथ
जी हम मामा अपनी मामा के साथ मजालिस में जाते थे। माशाल्लाह। तो आप पेपर और वो कलरिंग बुक्स वगैरह लेके बैठती हैं कि आप सुनती हैं जो मौलानी वगैरह कह रही होती हैं, मैसेज दे रही होती हैं मजलिस में, वो आप सुनती हैं गौर से? जी मैं गौर से सुनती हूँ। आप लोग गौर से सुनते हैं और आप लोग समझते भी हैं कि क्या मैसेज दे रहे हैं? जी माशाल्लाह। ये देखें अब यहाँ पे पाकिस्तान और यहाँ का कल्चर जो है वो देखें कि पाकिस्तान में बच्चों की तरबियत में बहुत ज़्यादा इन्वायरमेंट भी होता है वहाँ का इस तरह का माहौल कि वो खुद ब खुद तरबियत जो है वो उनकी किरदार साजी होने लगती है, जबकि यहाँ पे बच्चों को जो है वो एक्स्ट्रा हम एफर्ट डालना पड़ता है। जी हाँ, एक बात जो ये आप कलरिंग की और ये बात कर रही हैं, मेरे ख्याल से ये मजलिस के आदाब में आ जाती है कि हमारे वक्त में कोई कलरिंग और इसका तसव्वुर भी नहीं होता था। हम लोग मजलिस अज़ा पे बैठ के ही ये अदब आदाब मजालिस के सीखते थे, और हमारे वालदैन तो हमें आंख के इशारे से ही खामोशी से बिठा देते थे और कहते थे, जब जैसे वो हमारे लिए रोल मॉडल होते थे और वो कह देते थे कि जिस तरह से हम बैठे हैं बस हमें देखो कि हम क्या कर रहे हैं, तो वो एक मिसाल बनती थी। अच्छा, जहाँ ये आप कलरिंग की बात कर रही हैं तो मैं इसको गलत भी नहीं कहती है, अगर मैं इसको इस तरह से लूँ कि थोड़ा सा हम अपने सोच का अंदाज़ जो है बदलें कि कलरिंग बजाय वो सिंपल कार्टून या कुछ ऐसे ही होता है ना कि फ्लावर में कलरिंग करें, तो क्यों ना हम ऐसी एक्टिविटी शीट्स घर से ले जाएं। माशाल्लाह इस यहाँ तो हर घर में प्रिंटर की भी सहूलत है, ये वो, तो जिसमें करबला की स्टोरीज़ हों, ख़ास तौर पे अगर अली असगर अलैहिस्सलाम के झूले की कोई पिक्चर है तो बच्चा अगर कलरिंग कर भी रहा है तो वो झूले में कलरिंग करेगा तो उसकी सोच को एक कह लें कि उसको उसकी सोच आएगी दिमाग में कि ये झूला किससे मंसूब है। तो इस तरह से अलम की एक पिक्चर लेके जा सकते हैं, बच्चे उसमें कलरिंग कर सकते हैं, बल्कि मेरे ख्याल में यहाँ पर बच्चों की मजालिस मुनक़िद भी होती हैं बाज़ जगहों पे और वहाँ पे क्लासरूम में इसी तरह की एक्टिविटीज़ करवाई जाती हैं। और माशाल्लाह से यहाँ पे इतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि हम बच्चों को हर ज़बान में, यानी कि उर्दू है तो उर्दू में, इंग्लिश है तो इंग्लिश, अरबी के उनकी ज़बान है, तो बहुत सारे जो है वो ज़बानों में लेक्चर्स वगैरह भी होते हैं जिससे कि वो मुस्तफ़ा हो सकते हैं। जी हाँ। अब मैं हम अपने यहाँ यंग मैन मोहम्मद इब्राहिम से पूछना चाहेंगे कि इब्राहिम what do you think about azadari, why do we commemorate the martyrdom of Imam Hussein, what is the importance, and also how can we encourage young people towards azadari, what would you say? I know you got your speech ready, but you know, a couple of we should try to encourage people by talking to them in schools, fellow Muslims, and not just Muslims, others as well. We should try to get them to come to majlises and get inspired by what the Mulanas are saying to us. I mean, you can go to majlises now where they're doing it English and Urdu. So if you don't understand Urdu, you can still listen to the English. Yeah, exactly, yes. By asking, and obviously, you know, once you have listened to the majlis, you can come back home and then ask your parents, you know, if you did not understand any aspect of the speech, you can, you know, clarify with your parents, okay? I mean, we start our new year with, you know, mourning the martyrdom of Imam Hussein alayhi salam, where the rest of you know, people start their new year with celebration. Okay, so this is something that, you know, I mean, you may have come across during your school, and you know, your friends may ask, well, you know, why do you start your new year with mourning rather than celebrating, you know? So if you understand the real mafhum or real meaning of azadari, or why do we commemorate, you know, martyrdom of Imam Hussein alayhi salam, then you can explain to the people. Has anybody ever asked you about why do we not celebrate our new year with you know, joyous and yeah, somebody once asked me, and I've just said, well, we should remember what's happened in our past, how we actually got here. We don't celebrate it and not look at the meaning. We need to look at the meaning behind it. We need to not just celebrate it without knowing the meaning. Okay, so what have you prepared? I've prepared a speech about Muharram. Okay. Yeah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. As-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Muharram is the first month of the Islamic calendar. It is one of the four sacred months of the year. Most nations celebrate their new year with feasting and rejoicing, but we Muslims go into mourning. We remember two things. The first thing we remember is the migration of the Holy Prophet Muhammad, peace be upon him, from Mecca to Medina amid great sufferings when the Islamic calendar of Hijrah began. Prophet Muhammad, peace be upon him, said, "No prophet was tortured as I have been tortured." The grandson of Prophet Muhammad, the second thing we remember is the grandson of Prophet Muhammad, peace be upon him, Imam Hussein alayhi salam, who sacrificed all his possessions, his companions, his family and friends for the sake of the truth and mission of Islam. He undertook his journey to deny his approval of or bayt to Yazid becoming caliph because he considered Yazid to be a danger to the Muslim Ummah and a threat to Islam. Imam Hussein alayhi salam declared his mission of enjoining virtue and forbidding vice before leaving Medina. He reminded us of the aim in the battlefield of Karbala and asked whether there was anyone to assist him in his mission. His sacrifice and revolution were to preserve Islam and his grandfather's Ummah against the innovation, hypocrisy, wickedness, as well as the attempts to destroy and alter Islam and the quest for worldly pleasures and worldly gains by Yazid and his people. It was a matter of right and wrong, just and unjust, and Imam Hussein alayhi salam chose what is just, despite the consequences. He was killed by forces of Yazid on the 10th day of Muharram, which is also known as the day of Ashura. Zainab bint Ali alayhi salam, sister of Imam Hussein, vowed after Karbala that as long as the people don't recognize the actual cause of Karbala, the followers of Imam alayhi salam will continue to protest on the streets and in the dwellings to what happened in Karbala. She organized first majlis while still in Damascus in honor of Imam Hussein alayhi salam. The great tragedy of Karbala reminds us of who is oppressed and who the oppressor is. It has kept the teachings of Islam alive. The tragedy of Karbala drew all people into deep mourning and commemoration. This is part and parcel of our faith. Tragedy purges the soul as medicine purges the body. Tragedy purifies the soul. Laugh little and weep much. A verse from the Holy Quran, Surah At-Tawbah, verse 82. The philosophy of eat, drink and be merry encourages laughter, but mourning and commemoration of a tragedy invites others to ask the cause of the mourning, and from this truth can be revealed. We should adopt means which appeal to the mind in this intellectual age, for example, according to the need of the time, the place or audience. Examples including the distribution of quality leaflets, audio products like CDs, or hosting the material on websites online for download. Others should learn a lesson by our system of mourning and appreciate the sacrifice and condemn the oppressor. Azadari is one of the means to promote the mission. It is the duty of everyone of us to protect the community and look after their religious benefits and propagate Islam in the right way. May Allah bestow upon us tawfiq to commemorate the shahadat of Imam Hussein alayhi salam and his companions and thereby please Allah, the prophets and imams. Ameen. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa jil farajhum. Alhamdulillah, thank you very much Ibrahim. It is right ke jab hum rote hain to rone se log jo hai wo mutawajjah hote hain aur poochte hain ki aap kyu ro rahe hain, right? To phir hum unko bata sakte hain ki hamare rone ka piche kya maqsad hai कि इमाम हुसैन जो कि 1400 साल पहले उन्होंने इतनी बड़ी कुर्बानी दी इस्लाम को बचाने के लिए, हम उनकी याद में आंसू बहाते हैं। जब आप हंसते हैं, इंजॉय करते हैं, तो लोग जो हैं उसको नहीं देखते इतना, लेकिन जब आप रोएंगे तो उससे दूसरों के दिल भी सॉफ्ट हो जाते हैं और आप अपने मैसेज को जो है वो कन्वे करने में आप आसानी होती है कि लोग आपसे पूछते हैं और आप फिर उनको सही रीज़न, क्योंकि आज तक बहुत से ऐसे मुसलमान हैं जिनको के सही रीज़न ही नहीं पता है। तो बहुत अच्छी स्पीच थी। अब मैं इन बच्चियों से जो कि हमारी पाकिस्तान से मेहमान आई हुई हैं बच्चियां, वो हमें बहुत ही
एक अच्छी सी जो है मर्सिया सुनाएंगी कि नौहा सुनाएंगी? नौहा सुनाएंगी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजहुम। या हुसैन मेरे नाना नबी, मेरी माँ सैयदा, मेरे बाबा अली, मेरा भाई हसन, हम ही हैं पंजे तन, मेरी क्या है खता, मेरी क्या है खता, मेरी क्या है खता, मेरी क्या है खता, मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ, मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ, क्या मैं जहरा का जाया नहीं हूँ, क्या मैं जहरा का जाया नहीं हूँ, क्या मैं जहरा का जाया नहीं हूँ, क्या नबी का नवासा नहीं हूँ, मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ, मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ। मेरे नाना ने कलमा सिखाया और कुरान तुमको सुनाया, मेरे नाना ने कलमा सिखाया और कुरान तुमको सुनाया, क्या मैं नाना का साया नहीं हूँ, क्या मैं नाना का साया नहीं हूँ, क्या मैं नाना का साया नहीं हूँ, क्या नबी का नवासा नहीं हूँ, मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ, मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ, वो मदीना जहाँ मेरा घर है, उस घर उस मस्जिद में उस घर का घर है, वो मदीना जहाँ मेरा घर है, उस मस्जिद में उस घर का दर है, क्या मैं उस घर में खेला नहीं हूँ, क्या मैं उस घर में खेला नहीं हूँ, क्या मैं उस घर में खेला नहीं हूँ, क्या नबी का नवासा नहीं हूँ, मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ, मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ, चकियाँ पीस कर माँ ने पाला, मुझको नाना ने झूला झूलाया, चकियाँ पीस कर माँ ने पाला, मुझको नाना ने झूला झूलाया, अपना बचपन मैं भूला नहीं हूँ, अपना बचपन मैं भूला नहीं हूँ, अपना बचपन मैं भूला नहीं हूँ, क्या नबी का नवासा नहीं हूँ, मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ, मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ, कमली वाले के लब चूमता था, कितना प्यारा मेरा बचपना था,
कमली वाले के लब चूमता था, कितना प्यारा मेरा बचपना था। क्या मैं उनका दुलारा नहीं हूँ, क्या मैं उनका दुलारा नहीं हूँ, क्या मैं उनका दुलारा नहीं हूँ, क्या नबी का नवासा नहीं हूँ। मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ। मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ। वो मैं पानी कभी मांगता था, क्यों तड़पती थी माँ अब मैं समझा। वो मैं पानी कभी मांगता था, क्यों तड़पती थी माँ अब मैं समझा। पास असगर के जाता नहीं हूँ, पास असगर के जाता नहीं हूँ, पास असगर के जाता नहीं हूँ, क्या नबी का नवासा नहीं हूँ। मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ। मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ। वो मैं चाहूँ बरस जाए बादल, हूँ मैं डूबा नजर आए मकदर। वो मैं चाहूँ बरस जाए बादल, हूँ मैं डूबा नजर आए मकदर। जंग करने में आया नहीं हूँ, जंग करने में आया नहीं हूँ, जंग करने में आया नहीं हूँ, क्या नबी का नवासा नहीं हूँ। मुझ पे क्यों बंद करते हो पानी, क्या मोहम्मद का प्यारा नहीं हूँ। सलावात अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वाजिल फरजम। अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी वेल रिसाइटेड, माशाल्लाह। बच्चों, आपको ये शौक़ पढ़ने का आपकी मम्मी ने इनक्रेज किया आपको, या आपको खुद ही शौक़ है? हमें खुद ही शौक़ है। खुद ही शौक़ है आपको, माशाल्लाह। देखिए, ये है कि पाकिस्तान में, जैसे मैंने पहले भी कहा कि बच्चों की तरबियत में जो है वो डिफरेंट आज़ादारी शामिल है, बिल्कुल ना। तो हम यही दुआ करते हैं इन बच्चियों के लिए भी, और इन तमाम बच्चों के लिए जो आज इस फर्श अज़ा पर मौजूद हैं, कि बीबी इनको अपनी हिफ्ज़ो अमां में रखें, और हर किस्म की जो है मुसीबतों से और हर किस्म के जो है इनको मसाइब से जो है वो बचाएं। आखिर में मैं पूछना चाहूँगी आपसे, मुदस्सरा बहन, क्या आप क्या आखिर में कोई मैसेज हमारे पेरेंट्स के लिए देना चाहेंगी आज़ादारी के हवाले से, कि हम बच्चों में किस तरह आज़ादारी को उजागर करें? बस यही है कि इस मुहर्रम में जिसका आगाज़ हो चुका है, अपने बच्चों को मजालिस में लेके जाएं, वहाँ के अदब आदाब उनको सिखाएं, और उनकी तवज्जो पूरी तरह से आज़ादारी की तरफ होनी चाहिए। और ऐसी चीज़ें जब वो मजलिस में जाते हैं, आईफोन और आजकल जो इस तरह की गेम्स वगैरह हैं, वो कोशिश करें जब वो मजलिस में जाएँ तो वो घर छोड़ के जाएं, क्योंकि ये चीज़ें सारी डिस्ट्रैक्ट करती हैं बच्चों को। बेशक, तो और ये जना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ने जो करबला में अजीम कुर्बानी पेश की थी, उसके सिलसिले में ये चंद नजराना अकीदत के चंद अशार हैं, मैं पेश करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चराग बन के सरे राह जगमगाते हैं, हुसैन आप हमें रास्ता दिखाते हैं। बेशक, बेशक। हमें निकाल के जुल्मत गरों के चुंगल से, हुसैन आप हमें रोशनी में लाते हैं। हुसैन मौत बराए हयात के कायल, गला कटा के रगे ज़िंदगी बचाते हैं। हुसैन वहदते उम्मत की वो अलामत हैं, सबील जिनकी सभी उम्मती लगाते हैं। जोहर सिफ्त हों उन्हें कश्ती निजात मिले, रहें यजीद की सफ़ में जो डूब जाते हैं। उन्हें जहाँ का कोई और गम नहीं,
हुसैन इब्ने अली का जो गम मनाते हैं। बेशक अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अजल फरजहुम। ये फर्श अज़ा बिछाई गई है अपना नजराना अकीदत पेश करने के लिए मौला की बारगाह में, इमाम हुसैन शहदाए करबला की याद मनाने के लिए। We will continue with this program during the 10 days of Muharram, and if anybody out there, any children would like to participate, please do get in touch with us. Inshallah, we'll be back tomorrow. Till then, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma kul waliyaka al-Hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abihi fi hadhihi as-sa'ati wa fi kulli sa'at waliyan wa hafizan wa qaidan wa nasiran ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزقا طوى وتمدعه فيها طويلا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم